Hello and assalamu alaikum. I'm Raja Saroj Sahib and welcome to another episode of Life at City 2. This time we are here at Islamabad Eat Festival, which is being organized by Jinnah Convention Center Islamabad. And on my four sides, the music is being played quite high at this time. There's a concert behind, which is making it difficult to reach you to talk about. But we will cover all the different aspects of this event. It looks very exciting here. There's a lot of people here, and they all are here to celebrate music, food, culture and all sorts of different things. And our purpose is that we bring you all the essential elements of this event, which are different kinds of cuisines, whether it's Pashtun areas, Sindhi areas, continental, Punjabi, Balochi, and the rest of our cultural areas, their cuisines and specialities are available. Okay, are you ready to not rock? Attend ke liye ready hai? Assalamu alaikum guys, how are you? We're good. Okay, so this is Zara, Hiba and Muneeb, my friends, and we know each other for a very long time and we're very good friends. Now we have to act a little formal in front of the camera. But, okay. So tell me about the event, how is it going so far? Yeah, it's really nice. It's there's a lot more people here than we expected actually, but yeah, it's really nice. We're having How's the food? Yeah, food is good and also I like that Islamabad mein aise events hote rehte hain. It's really nice. And Muneeb, मुझे ये बताओ कि तुम अभी कब जाकर कॉन्सर्ट पे एंटरटेन करने वाले हो यहाँ पे जो ऑडियंस है उसको बहुत जल्द आप सब देखेंगे मुझे मेरी परफॉर्मेंस क्या है मैं इधर स्टेज शो कर रहा हूँ People should be, you know, they should stay tuned to City 2 for that. Yeah, obviously, they should, obviously. ऐसे मौके रोज़ नहीं मिलते. Tell me an honest opinion. How do you see the environment over here in terms of the people? Yeah, it's actually really nice. Like, even though it's a very crowded place, I don't feel uncomfortable. And I think even for girls, for families, it's really nice. A chill environment. All right. Thank you so much. I'll see you guys in a bit. Now, bye. We are providing different cuisine in our restaurant. Right now, we are providing 3 to 4 kind of food in Islamabad. Like you can see Chinese, Pakistani, continental and other. So we are providing almost fresh and you can see we are providing almost, you know, live, everything. Achha, aap khud cook karte hain? Yeah, of course, I am also chef, sir. Achha, you are a chef. So what is your specialty? What do you like making? Yeah, basically my specialist is like continental, like steak, pasta and other things, yeah. A message for the viewers right now, jo dekh rahe hain ki, what can they come and like expect to see over here? And what is your advice to them? Like, kya cheez unhe leni chahiye yahan se aake? Sir, badi khushi hui hai. Pakistan is the capital of Pakistan. You know, yahan pe logon ko aana chahiye. Dekhen aap jis tarah log aa rahe hain. Different restaurant hai, different cuisine unko mil rahi hai. To bada acha lagta hai. Ek jagah pe wo mukhtalif khano se enjoy utha rahe hain. So I would like to give this suggestion that such an event should happen. People come, compare and after that people distribute so that they choose their restaurant. Like we have to go to Usmania or somewhere else, they will get food. Wonderful. You have put a marketing strategy in this way. I really liked it. Thank you so much. Thank you. Assalamu alaikum. First of all, tell me your name. And with that, I already know that you are Mia Ji, which I think is world famous. Whoever comes to Pakistan, even who travels, especially in this area, they know about this place. So what do you want to tell about the restaurant and what are your specialties here? People can try what things. Basically, our desi system is going to be finished. तो वो हमने कंटिन्यू किया हुआ है हमारा देखें तो हमने चरपाइयाँ भी लगाई हुई हैं अपने लिए ताकि हमारा देसी जो ट्रेंड है वो चले देसी घी वाली दाल है साग है मकई की रोटी है जो हमारा मटन नली वगैरह है बड़ी मशहूर है लस्सी वगैरह हमने सब देसी रखा हुआ है जिसकी वजह से हमारा अच्छा रिस्पॉन्स आता है अल्लाह का शुक्र है कि लोग इस चीज़ को पसंद करते हैं वापस चीज़ में वापस आ रहे हैं और ये हमने यहाँ पे स्टॉल लगाने का मकसद ये था ताकि हमारी लोगों को पता लगे कि हम लोग देसी चीज़ें दे रहे हैं और ज़्यादातर लोग बहुत अट्रैक्ट हो कर रहे हैं कि यार बहुत खुश हो रहे हैं कि हमारे पास देसी ट्रेंड वापस आ रहा है रहा
क्या नाम है आप लोगों का? वालेकुम अस्सलाम, मेरा नाम राहुल इमरान है। शायद असलीम। मोहम्मद इब्राहिम जान। और आपका नाम? इस्माइल जान। अच्छा, मुझे ये बताइए, हम डिस्कस कर रहे थे फैमिली इन्वायरमेंट के बारे में यहाँ पे। यूजुअली लोग कतराते भी हैं अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे आने पे। यूजुअली आप देख रहे होंगे यहाँ पे यंगस्टर्स आए हुए होंगे। माहौल आपको कैसा लगा है अभी तक? माहौल की अगर आप बात करें तो माहौल तो इज़ वेरी गुड, लेकिन ये जो यहाँ पे इश्यूज़ हैं कि बच्चों की टिकट्स वगैरह हैं, ये नहीं होनी चाहिए। अगर कोई फैमिली आ रही है और उसके साथ 3-4 बच्चे हैं तो उनके लिए बड़ा एक्सपेंसिव पड़ जाते हैं इस तरह के इवेंट्स को अटेंड करना। ये बाकी अगर एज़ कम्पेयर टू अगर आप लाहौर का देखें, कोक स्टूडियो और दूसरे देखें, उनसे माहौल बहुत अच्छा है और हर चीज़ ईजी है। वो इतना वो रशी क्राउड नहीं है जिसमें प्रॉब्लम हो। अच्छा, खाने के बारे में बताइए, कैसा लग रहा है खाना यहाँ पे? आपकी फेवरेट चीज़ क्या थी? मुझे पिज़्ज़ा अच्छा लगा और शॉर्मा। अच्छा, और अभी क्या दिल कर रहा है ट्राई करने का? अब कुछ नहीं दिल कर रहा, क्योंकि पेट अम्मी के कमेंट सुनने के बाद दिल नहीं कर रहा। अच्छा, फाइनली एक मैसेज जो आप लोग देना चाहेंगे इस वक्त व्यूवर्स को जो देख रहे हैं कि वो अपनी फैमिली के साथ आउटिंग के लिए कितना अच्छा ये एक तफरी का मौका हो सकता है, क्या उन्हें आना चाहिए अपनी फैमिली के साथ ऐसे इवेंट्स पे? बिल्कुल आना चाहिए। और मेरे ख्याल है इसमें खाने पीने के अलावा भी और डिफरेंट स्टॉल भी लगाने चाहिए, जैसे विंडो शॉपिंग छोटी मोटी, कोई हमारी जिस तरह नादन एरियन की चीज़ें इस तरह की कुछ स्टॉल होने चाहिए। थोड़ा कल्चरल एलिमेंट भी उसमें डालना चाहिए। डालते तो मेरे ख्याल और ज्यादा बेहतर। प्लस इसमें ना गेम्स होनी चाहिए बच्चों के लिए, ना कुछ प्लेइंग एरियाज हो ताकि बच्चे अगर साथ आते हैं तो बच्चे खाली खाने पीने के लिए या म्यूजिक तो नहीं अटेंड करते, उनके लिए कुछ प्लेइंग एरियाज जैसे जंपिंग जैक इस तरह की कुछ चीजें होनी चाहिए जिन पर बच्चे थोड़ा बहुत इंजॉय भी कर सकते। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? मेरा नाम सदागर है। सदागर, आपने काफी भारी कचरे वाली बास्केट है, इसको नीचे रख दे अभी जब तक हम बात करें। मुझे ये बताइए कि इस इवेंट पर कैसा माहौल आपको लग रहा है, सफाई के लिहाज से क्या सूरत हाल है? सही माहौल है, और ये कचरा हम बाहर फेंकते वो लोग ज़्यादा गंद तो नहीं मचा रहे? मचाते हैं, फिर हम क्या करें, इकट्ठा करना पड़ता है फिर भी। अच्छा, डस्टबिन से बाहर फेंकते हैं और आप खुद फिर डस्टबिन में डालते हैं? नहीं, डस्टबिन में फेंकते हैं। डस्टबिन में फेंक रहे हैं, ठीक है। कभी नहीं जिंदगी में देखा ऐसा। हाँ, पहली दफ़ा देख रहा। अच्छा, आप भी तुसी भी इतने कचरा उठाने पे हो तो माँ ये दसो, लोग यहाँ पे काफ़ी लोग गंद फैला रहे होंगे, तो आपको लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं, गंद नहीं फैलाना चाहिए? नहीं, वो दरअसल खाते हैं ना तो फिर गंद तो पड़ता है ना। बट डस्टबिन में फेंकते हैं और डस्टबिन के नीचे फेंक? नहीं, डस्टबिन में फेंक। डस्टबिन में फेंक सारे, ज़बरदस्त। तो ये फिर अच्छी बात है ना, लोगों के अंदर अब इस तरह की मालूमात आ रही है, कचरे का गंद नहीं फैलाना चाहिए। ये बहुत अच्छा ट्रेंड है जी, और इसमें हमारे शेफ्स भी प्रमोट हो रहे हैं और उसमें जो नौजवान हैं उनको शौक भी पैदा हो रहा है उसमें शेफ लाइन में आने का। इसी तरह बहुत सारे स्कूल्स भी आ रहे हैं, होटल स्कूल आ रहे हैं, क्यूलिनरी स्कूल्स आ रहे हैं, तो इसको प्रमोट करने में बड़े हेल्प कर रहे हैं ये मेला। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह, मेरा नाम वकास अहमद है, एंड हमने जो स्टॉल लगाया हुआ है यहाँ पे टेस्ट इन्फ्यूजन के नाम से, एंड वी आर द इम्पोर्टर ऑफ कोलाचा हान एंड बैंडिको ब्रांड चॉकलेट एंड अदर प्रोडक्ट्स रिलेटेड टू बेकिंग फ्रॉम इंडोनेशिया। Alright, so आप खुद कहाँ के हैं? पाकिस्तान के, इंडोनेशिया के? I am from Pakistan, I am Pakistani, yes. और ये सारी जो आपने चीज़ें सीखी हैं ये कहाँ से इंस्पिरेशन आई है? ये इंस्पिरेशन जो है माई वाइफ। Alright, तो आपकी ज़बरदस्त। मुझे ये बताइए क्या स्पेशलिटी है टेस्ट की जो वो प्रोवाइड कर सकती है कंज्यूमर्स? बेसिकली आई वुड से क्वालिटी। होता क्या है कि पीपल कैन गेट अ गुड प्रोडक्ट बट लेटर ऑन दे कैन नॉट मेंटेन द क्वालिटी, एंड आई एम हियर जस्ट फॉर द क्वालिटी। आई डोंट केयर अबाउट द प्राइस, आई डोंट केयर फॉर एनीथिंग, आई हैव टू मेंटेन द क्वालिटी फॉर द मार्केट। I can see that, especially from your stall as well. It's quite distinctive, you know, throughout the, whatever I have seen so far. And I have to say ke jo cheeze bhi aapne yahan pe rakhi hai, what is your speciality in terms of the baking stuff that you're providing to the consumers right now? For me especially, I'm a planner.
I plan everything. Yeah. But no, in terms of food, like what's your best thing over here? Best food, I would say definitely chocolate fudge cake, brownies, anything related to cacao, dark chocolate, very nice. So very nice. And white chocolate, very good. All right, so if someone decides to visit you in Islamabad outside this event, how can they reach you? They can reach us on through our Facebook, which is Taste Infusion Official, or they can call us on our numbers. It's already available on the web pages. And of course, they can call Islamabad Taste to reach us out. All right, so with me right now is the main woman behind this stall. Assalamu alaikum, sabse pehle, aur apna naam batayega. Mera naam Hina Fatima hai. Ma'am, ki inspiration kahan se aayi taste ko start karne ki? Mujhe baking ka bahut shauk tha and I wanted to have a good chocolate in Pakistan. To is cheez pe fir maine kaam kiya and today I'm here. So how is the events overall for you right now? Kis tarike se aap dekh rahi hai, mahol kaisa hai, uske alawa jo revenue generate ho raha hai, kya satisfied hai aap usse? Yes, abhi tak to mujhe mashallah bahut acha lag raha hai. Public de aa rahi hai aur achhi public aa rahi hai. और माशाल्लाह मैंने जिस मकसद के लिए लिया था कि मैं अपना बनाया हुआ उनको खिलाऊं और टेस्ट जो जिस मकसद के लिए है चॉकलेट्स वो बताऊं अल्लाह का शुक्र है. मैं अब थोड़ा आपकी जो रेसिपीज़ हैं उनके बारे में जानना चाहूँगा. आपकी स्पेशलिटी क्या है और आपकी फेवरेट चीज़ क्या है जो लोग आपको इस वक्त देख रहे हैं वो आपसे क्या एक ऐसी चीज़ आप उन्हें रिकमेंड करना चाहेंगे कि वो ज़रूर ट्राई करें? चॉकलेट चिप कुकीज एंड चॉकलेट फज केक. मैंने यहाँ खड़े होके दो केक्स बनाए थे अभी and they are finished. और कितना टाइम लगा आपको बनाने में? दो तीन घंटे तो लगते हैं. लेकिन दो तीन घंटे भी आई थिंक फॉर अ प्रोफेशनल इट्स लाइक आप बहुत जल्दी बना रही हैं ये, क्योंकि यूजुअली लोग बहुत टाइम लगा. एग्जैक्टली जल्दी जल्दी करना पड़ा मुझे. अल्हम्दुलिल्लाह मेरा केक ख़त्म हो चुके हैं जो मैंने फ्रेशली बेक किए थे आज यहाँ पे. और चॉकलेट चिप कुकीज़ भी लोगों ने बहुत पसंद किए, वो भी यहीं बेक किए मैंने. आप मेरा सेटअप देख सकते हैं सारा. और एक और आखिर में मैं आपसे बात करना चाहूँगा. आई थिंक यू आर अ ग्रेट एग्जांपल फॉर एन एम्पावर्ड वुमेन इन द सोसाइटी. यूजली हमारी सोसाइटी में जो वुमेन होती हैं उनको बहुत ज़्यादा मार्जिनलाइज कर दिया जाता है और उनको लगता है कि शायद उनकी ज़िंदगी यही है कि वो घर में रहें. व्हाट इज़ योर मैसेज फॉर दोज वुमेन जो इस वक्त देख रही हैं, वुमेन जो इस वक्त देख रही हैं आपको? हाउ कैन दे टेक एन इंस्पिरेशन आउट ऑफ दिस और किस तरीके से अपनी ड्रीम को परस्यू कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं. देखिए नथिंग इज इम्पॉसिबल फॉर अस. वी वुमेन हैव द पावर कि हम अपनी एबिलिटीज शो करें. हम कर नहीं पाते. अल्लाह का शुक्र है ऐसी प्लेटफॉर्म हमारे मुल्क में है कि हम खड़े हो सकते हैं, उभर सकते हैं. तो वी शुड गो. हमें बाहर ही कम मिलती है बीइंग पाकिस्तानी. पाकिस्तान में ये अपॉर्चुनिटी हमारे लिए है, ओपनली है, हर चीज़ हम ले सकते हैं, प्लेटफॉर्म है. सिर्फ इनिशिएटिव लेने की बात है, राइट? दे जस्ट नीड टू टेक इनिशिएटिव. और आपकी फैमिली का बैक होना. मुझे मेरे हस्बैंड ने हर हर जगह पर सपोर्ट किया है. यहाँ मैं हूँ अपने हस्बैंड की सपोर्ट से हूँ. इनकी सपोर्ट ना होती तो मैं यहाँ ना होती. जबरदस्त. थैंक यू सो मच मैम. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू.